हेलो फ्रेंड्स, साडे इस यूट्यूब चैनल दी स्टडी मीटे ते तुहाडा स्वागत है। इस वीडियो विच आपां प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करांगे जो कि पीपीएससी द्वारा कंडक्ट कीता गया सी। पीपीएससी जो भी पेपर कंडक्ट करदी है उस दे विच जीके दा सिलेबस ऑलमोस्ट सारे एग्जाम्स विच सेम ही हुंदा है। ਇਹ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਪੇਪਰ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਆਫ ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਸੁਸਾਇਟੀਜ਼ ਦਾ, ਜੋ ਕਿ 2018 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੀਪੀਐਸਸੀ ਨੇ ਕੰਡਕਟ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਇਸ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਜਨਰਲ ਨੌਲੇਜ ਵਾਲਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਨਰਲ ਨੌਲੇਜ ਦੇ ਇਸ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ 70 ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਗਏ ਸੀ, ਤਾਂ ਇਹ 70 ਕੁਐਸਚਨ ਆਪਾਂ ਪੂਰੀ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੋ ਕਿ ਆਪਾਂ ਦੋ ਪਾਰਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 35-35 ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਕੇ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਪੀਪੀਐਸਸੀ ਦੇ ਅੰਡਰ ਕੋਈ ਵੀ ਪੋਸਟ ਲਈ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸੀਨੀਅਰ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਹਾਰਟੀਕਲਚਰ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆਫਿਸਰ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਆਫ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਪੇਪਰ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਵੈਟਰਨਰੀ ਆਫਿਸਰ ਦਾ ਪੇਪਰ ਹੋਵੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਬਹੁਤ ਬੈਨੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ। ਦੇਖੋ, ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ 101 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ 100 ਕੁਐਸਚਨ ਪਹਿਲਾਂ ਰੀਜ਼ਨਿੰਗ ਦੇ ਆਏ ਹੋਏ ਹੈ। ਤਾਂ ਰੀਜ਼ਨਿੰਗ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਸੋਲਵ ਕਰਵਾ ਦੂੰਗੀ। ਤਾਂ 101 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 170 ਤੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀ ਜੋ ਕਿ ਪੀਪੀਐਸਸੀ ਨੇ ਜੀਕੇ ਦੇ ਪੁੱਛੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਤਾਂ 101 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 135 ਤੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਆਪਾਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਤੇ 136 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 170 ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਮੈਚ ਦੀ ਮਿਸਲਸ ਵਿਦ ਦਰ ਫਾਊਂਡਰਸ। ਦੇਖੋ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮਿਸਲਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਫਾਊਂਡਰਸ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ, ਆਪਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਚ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਭਾਂਗੀ ਮਿਸਲ ਦਾ ਫਾਊਂਡਰ ਕੌਣ ਸੀ? ਭਾਂਗੀ ਮਿਸਲ ਦਾ ਫਾਊਂਡਰ ਸੀ ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ। ਏ ਨੂੰ ਆਪਾਂ 4 ਨਾਲ ਮੈਚ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਇੱਕੋ ਹੀ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਆਪਾਂ ਬਾਕੀ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ, ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਕਨਈਆ ਮਿਸਲ। ਕਨਈਆ ਮਿਸਲ ਦਾ ਫਾਊਂਡਰ ਸੀ ਜੈ ਸਿੰਘ। ਸਿੰਘਪੁਰੀਆ ਮਿਸਲ ਔਰ ਫੈਜ਼ਲਪੁਰੀਆ ਮਿਸਲ, ਇਹਦਾ ਫਾਊਂਡਰ ਸੀ ਨਵਾਬ ਕਪੂਰ ਸਿੰਘ। ਅਤੇ ਸੁਕਰਚੱਕੀਆ ਮਿਸਲ ਦਾ ਫਾਊਂਡਰ ਕੌਣ ਸੀ? ਬੁੱਧਾ ਸਿੰਘ। ਬੁੱਧਾ ਸਿੰਘ ਕੌਣ ਸੀ? ਇਹ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਗ੍ਰੇਟ ਗ੍ਰੇਟ ਗ੍ਰੈਂਡਫਾਦਰ। ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਆ ਗਿਆ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਜੈਤੋ ਮੋਰਚਾ ਵਾਜ਼ ਫੋਰ ਵਿਚ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ। ਜੈਤੋ ਮੋਰਚਾ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਸੀ? ਜੈਤੋ ਮੋਰਚਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਨਾਭਾ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਿਪੂਦਮਨ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਗੁਰਗੱਦੀ ਤੋਂ ਵਾਪਿਸ ਲਿਆਉਣ ਲਈ, ਫੋਰ ਰਿਸਟੋਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਿਪੂਦਮਨ ਸਿੰਘ ਆਫ ਨਾਭਾ ਟੂ ਇਜ਼ ਥਰੋਨ। ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਆ ਗਿਆ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਵਿਚ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਟਰੂ ਅਬਾਊਟ ਭਗਤ ਸਿੰਘ? ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਬਾਰੇ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਟਰੂ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਫਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇਖੋ, ਹੀ ਵਾਜ ਬੋਰਨ ਇਨ ਸੰਧੂ ਜੱਟ ਫੈਮਲੀ ਇਨ 1907 ਐਂਡ ਸਟੱਡੀਡ ਐਟ ਦਯਾਨੰਦ ਐਂਗਲੋ ਵੈਦਿਕ ਸਕੂਲ ਇਨ ਲਾਹੌਰ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸੰਧੂ ਜੱਟ ਫੈਮਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 1907 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਉਹ ਦਯਾਨੰਦ ਐਂਗਲੋ ਵੈਦਿਕ ਸਕੂਲ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹੇ ਸੀ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਦੇਖੋ, ਹੀ ਫਾਊਂਡਡ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਨੌਜਵਾਨ ਸਭਾ ਇਨ 1926 ਐਂਡ ਵਾਜ਼ ਹਿਮਸੈਲਫ ਦਾ ਸੈਕਟਰੀ। ਇਹ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੌਜਵਾਨ ਸਭਾ ਫਾਊਂਡ ਕੀਤੀ ਸੀ 1926 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਉਹ ਖੁਦ ਦੇ ਸੈਕਟਰੀ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਹੀ ਅਸੈਸੀਨੇਟਿਡ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ ਆਫ ਪੁਲਿਸ ਮਿਸਟਰ ਸਕੋਟ ਇਨ 1928। ਦੇਖੋ, ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਗਲਤ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ ਆਫ ਪੁਲਿਸ ਮਿਸਟਰ ਸਕੋਟ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਕੋਟ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਂਡਰਸ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਮਿਸਟਰ ਸਕੋਟ ਸੀ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ ਅਤੇ ਸਾਂਡਰਸ ਸੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਪੁਲਿਸ ਆਫਿਸਰ। ਸਾਂਡਰਸ ਨੂੰ ਇਸ ਲਈ ਮਾਰਿਆ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਲਾ ਲਾਜਪਤ ਰਾਏ ਜੀ 'ਤੇ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਥਰਡ ਆਪਸ਼ਨ ਗਲਤ ਹੈ। ਫਸਟ ਦੋ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਥਰਡ ਗਲਤ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਲਾਸਟ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹੀ ਥਰਿਊ ਬੋਮਬਸ ਇਨ ਸੈਂਟਰਲ ਲੈਜਿਸਲੇਟਿਵ ਅਸੈਂਬਲੀ ਅਗੇਂਸਟ ਪੈਸਿਸ ਆਫ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਐਕਟ 1919। ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੈਂਟਰਲ ਲੈਜਿਸਲੇਟਿਵ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਤੇ ਬੰਬ ਸੁੱਟੇ ਸੀ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਐਕਟ 1919 ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸੁੱਟੇ ਸੀ। ਇਹ ਵੀ ਗਲਤ ਹੈ। ਸੈਂਟਰਲ ਲੈਜਿਸਲੇਟਿਵ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਤੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੰਬ ਸੁੱਟੇ ਸੀ, ਉਹ ਅਗੇਂਸਟ ਸੀ ਦੋ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸੀ, ਉਹ ਸੀ ਪਬਲਿਕ ਸੇਫਟੀ ਬਿੱਲ ਅਤੇ ਟ੍ਰੇਡ ਡਿਸਪਿਊਟ ਬਿੱਲ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਬੋਮਬ ਸੁੱਟੇ ਸੀ। ਤਾਂ ਫੋਰਥ ਵੀ ਗਲਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈਗੀਆਂ, ਤਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈਗੀਆਂ, ਥਰਡ ਅਤੇ ਫੋਰਥ ਗਲਤ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਸ ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਵਿਚ ਸਿਟੀ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਇਜ਼ ਵਨ ਅਮੰਗ ਦਾ ਟੋਪ 20 ਮੋਸਟ ਪੋਲਿਊਟਿਡ ਸਿਟੀਜ਼ ਆਫ ਦਾ ਵਰਲਡ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਅ ਰੀਸੈਂਟ ਰਿਪੋਰਟ ਰਿਲੀਜ਼ ਬਾਏ WHO ਇਨ ਦਾ ਈਅਰ 2018। WHO ਨੇ ਜੋ 2018 ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਸਿਟੀ ਸੀ ਜੋ ਕਿ
ਟੌਪ 20 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਮੋਸਟ ਪੋਲਿਊਟਿਡ ਸਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਤਾਂ ਉਹ ਸੀ ਪਟਿਆਲਾ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਮੈਚ ਦੀ ਫੋਲੋਇੰਗ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਵਿਦ ਦੇਅਰ ਕਰੰਟ ਪੋਰਟਫੋਲੀਓ। ਆਪਾਂ ਕਰੰਟ ਪੋਰਟਫੋਲੀਓ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਮੈਚ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਵਿਜੇ ਇੰਦਰ ਸਿੰਗਲਾ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ, ਇਹ ਹੈ ਪਬਲਿਕ ਵਰਕਸ ਦੇ ਮਿਨਿਸਟਰ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ 4 ਮੈਚ ਹੋਏਗਾ। ਅਰੁਣਾ ਚੌਧਰੀ, ਅਰੁਣਾ ਚੌਧਰੀ ਹੈ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮਿਨਿਸਟਰ। ਓਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸੋਨੀ ਹੈ ਸਕੂਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਮਿਨਿਸਟਰ, ਅਤੇ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਕੰਗੜ ਹੈ ਪਾਵਰ ਐਂਡ ਨਿਊ ਐਂਡ ਰੀਨਿਊਏਬਲ ਐਨਰਜੀ ਸੋਰਸਿਸ। ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਆਂਸਰ ਆ ਗਿਆ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਦਾ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਆਫ ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਆ ਇਜ਼। ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਕੌਣ ਹੈ, ਇਹ ਹੈ ਮੂਨ ਜਾਏ ਇਨ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਦਾ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਅਪੁਆਇੰਟਡ ਨਿਊ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਆਫ ਕਿਊਬਾ ਇਜ਼। ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਇਹ ਨਿਊ ਅਪੁਆਇੰਟ ਹੋਏ ਸੀ ਕਿਊਬਾ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ, ਇਹ ਹੈ ਮਿਗੂਅਲ ਡੈਸ ਕੈਨਲ, ਜੋ ਕਿ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟਸ ਵੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਨਿਊ ਹੋਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਮੈਂ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰਸ ਦੀ ਫੈਬਰੇਰੀ ਮੰਥ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟਸ ਵਗੈਰਾ ਸਭ ਕੁਝ ਕਵਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਦਾ ਆਰਮਡ ਫੋਰਸਿਸ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਐਕਟ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਕੰਪਲੀਟਲੀ ਰਿਮੂਵਡ ਫਰੋਮ ਵਿਚ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਸਟੇਟਸ ਫਰੋਮ ਮਾਰਚ 31। ਇਹ ਦੇਖੋ 2018 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਸੀ ਪੇਪਰ, ਤਾਂ 31 ਮਾਰਚ 2018 ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਆਰਮਡ ਫੋਰਸਿਸ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਐਕਟ ਕਿੱਥੋਂ ਰਿਮੂਵ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ? ਇਹ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਮੇਘਾਲਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਇੰਡੀਅਨ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਐਂਡ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਆਫ ਚਾਈਨਾ ਜ਼ੀ ਜਿਨਪਿੰਗ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇਨ ਅਪ੍ਰੈਲ 2018। ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰਸ ਵਿੱਚ ਕੁਐਸਚਨ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਕਿ ਅਪ੍ਰੈਲ 2018 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੀ ਜਿਨਪਿੰਗ ਅਤੇ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਕਿੱਥੇ ਮਿਲੇ ਸੀ, ਕਿਹੜੀ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲੇ ਸੀ? ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਇਹ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਮਿਲੇ ਸੀ ਵੁਹਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਈਡੀਆ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਕਰੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਹੂ ਇਜ਼ ਅ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਕਲਾ ਪ੍ਰੀਸ਼ਦ? ਪੰਜਾਬ ਕਲਾ ਪ੍ਰੀਸ਼ਦ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਕੌਣ ਹੈ? ਇਹ ਹੈ ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਫੇਮਸ ਪੋਇਟ ਹੈ। ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ ਨੂੰ ਸਾਹਿਤਿਆ ਅਕਾਦਮੀ ਅਵਾਰਡ, ਸਰਸਵਤੀ ਸਨਮਾਨ ਅਤੇ ਪਦਮ ਸ਼੍ਰੀ ਅਵਾਰਡ ਵੀ ਮਿਲ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਦਾ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਕੰਕਲੂਡਿਡ ਕਾਮਨਵੈਲਥ ਗੇਮਸ 2018 ਵਰ ਹੈਲਡ ਐਟ। 2018 ਦੀਆਂ ਕਾਮਨਵੈਲਥ ਗੇਮਸ ਕਿੱਥੇ ਹੋਈਆਂ ਸੀ? ਇਹ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਗੋਲਡ ਕੋਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਦੇਖੋ ਕਾਮਨਵੈਲਥ ਗੇਮਸ 4 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਹੋਣਗੀਆਂ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਨਵੈਲਥ ਗੇਮਸ ਹੋਣਗੀਆਂ ਬਰਮਿੰਗਮ UK ਦੇ ਵਿੱਚ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਦਾ ਰੀਸੈਂਟ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ, ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਕਰੰਟ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੀ ਰੀਸੈਂਟ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਜੋ ਪਰਸਨਲ ਡੇਟਾ ਦਾ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਫੇਸਬੁੱਕ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਫਰਮ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ? ਤਾਂ ਇਹ ਸੀ ਕੈਂਬਰਿਜ ਐਨਾਲਿਟਿਕਾ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਦਾ ਕੋਮਨ ਟੀਵੀ ਰਿਮੋਟ ਕੰਟਰੋਲ ਯੂਜਿਸ ਵਿੱਚ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਵੇਵਸ? ਜੋ ਆਪਾਂ ਟੀਵੀ ਰਿਮੋਟ ਕੰਟਰੋਲ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀਆਂ ਵੇਵਸ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ? ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਇਨਫਰਾਰੈੱਡ ਵੇਵਸ। ਦੇਖੋ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰਿਮੋਟ ਕੰਟਰੋਲ ਦੀ ਗੱਲ ਆਵੇ, ਉੱਥੇ ਮੋਸਟਲੀ ਇਨਫਰਾਰੈੱਡ ਵੇਵਸ ਹੀ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਇਨਫਰਾਰੈੱਡ ਵੇਵਸ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਵਿਚ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਇਜ਼ ਔਰ ਆਰ ਕਰੈਕਟ ਅਬਾਊਟ ਅਲਟਰਾਸੋਨਿਕ ਵੇਵਸ ਔਰ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ? ਆਪਾਂ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਅਲਟਰਾਸੋਨਿਕ ਵੇਵਸ ਜਾਂ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਬਾਰੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਰੈਕਟ ਹੈ। ਫਸਟ ਦੇਖੋ, ਅਲਟਰਾਸੋਨਿਕ ਵੇਵਸ ਫਾਈਂਡ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਇਨ ਰੇਂਜ ਫਾਈਂਡਿੰਗ ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਰਡਾਰ। ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਗਲਤ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਡਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਈਕ੍ਰੋਵੇਵ ਵੇਵਸ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਲਾਈਕ ਬੈਟਸ ਐਂਡ ਡੋਗਸ, ਡੋਲਫਿਨ ਐਂਡ ਵੇਲਸ ਕੈਨ ਆਲਸੋ ਹੀਅਰ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਬਾਈ ਅਲਟਰਾਸੋਨਿਕ ਵੇਵਸ। ਦੇਖੋ ਬੈਟਸ ਅਤੇ ਡੋਗਸ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡੋਲਫਿਨ ਅਤੇ ਵੇਲਸ ਵੀ ਅਲਟਰਾਸੋਨਿਕ ਵੇਵਸ ਹੈ, ਜੋ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਦੀਆਂ ਉਹ ਸੁਣ ਸਕਦੀਆਂ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਗਲਤ ਹੈ, ਸੈਕਿੰਡ ਆਪਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ। ਥਰਡ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ, ਦਾ ਮੋਸਟ ਵੈਲ ਨੋਨ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਇਜ਼ ਬੀਇੰਗ ਯੂਜ਼ਡ ਇਨ ਸੋਨੋਗ੍ਰਾਫੀ ਟੂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਪਿਕਚਰਸ ਆਫ ਫੋਟੋਸ ਇਨ ਦਾ ਹਿਊਮਨ ਵਾਰਮ। ਇਹ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ ਕਿ ਸੈਕਿੰਡ ਅਤੇ ਥਰਡ ਕਰੈਕਟ ਹੈ।
जो कि है सी ऑप्शन दे बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑफ द गिवन स्टेटमेंट्स अबाउट द जलियांवाला बाग मैसेकर इज और आर करेक्ट। जलियांवाला बाग मैसेकर दे विच जलियांवाला बाग मैसेकर दे बारे इन्हों दे विचों केड़ियां स्टेटमेंट्स करेक्ट है। फर्स्ट है, जनरल डायर वॉज अ दैन लैफ्टीनेंट गवर्नर ऑफ पंजाब। उस टाइम तो लैफ्टीनेंट गवर्नर पंजाब का जनरल डायर सी, यही गलत है क्योंकि उस टाइम तो लैफ्टीनेंट गवर्नर सी पंजाब का माइकल ओ डायर। द फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट है, द विक्टम्स गैदर्ड इन द बाग और गार्डन टू प्रोटेस्ट अगेंस्ट द अरेस्ट एंड डेपुटेशन ऑफ देयर पॉपुलर लीडर्स डॉक्टर सत्यापाल एंड डॉक्टर किचलू। यह बिल्कुल ठीक है क्योंकि उत्थे लोग इकट्ठे हुए से डॉक्टर सत्यापाल ते डॉक्टर किचलू जो कि पॉपुलर लीडर सी, उन्हां दी डेपुटेशन दे अरेस्ट दे अगेंस्ट प्रोटेस्ट करन दे लई। नेक्स्ट है, माइकल ओडायर वॉज अ परसन हु ऑर्डर पुलिस फायरिंग ऑन द अनआर्म्ड क्राउड। यह भी गलत है क्योंकि माइकल ओडायर ने गोलियां चलाउण दा ऑर्डर नहीं दिता सी, ये दिता सी जनरल डायर ने। तो फर्स्ट ते थर्ड गलत हो गए, सेकंड ठीक है। तो हुण आपां फोर्थ देखदे हां। फोर्थ है, रविंद्र नाथ टैगोर रीनाउंस हिज नाइटहुड इन प्रोटेस्ट ऑफ किलिंग। जलियांवाला मैसेकर तो बाद रविंद्र नाथ टैगोर ने नाइटहुड का अपना जो खिताब सी वह वापिस कर दिता सी, तो यह ठीक है। देखो, रविंद्र नाथ टैगोर ने वापिस किया सी नाइटहुड, तो गांधी जी ने किया सी केसर ए हिंद अवार्ड वापिस। तो ये सैकेंड तो फोर्थ ठीक है जो कि दिता हुआ है सी ऑप्शन दे विच, तो आंसर आ गया सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी सेंड एन 11-point अल्टीमेटम टू लॉर्ड इरविन बिफोर स्टार्टिंग द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट इंक्लूडेड इन इट। 11-point अल्टीमेटम भेजा सी गांधी जी ने लॉर्ड इरविन नू सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट करन तो पहला, तो 11 points दे विचों इन्हां दे विचों केड़ा नहीं सी। देखो, 11 points सी आह वाले, तो यह सी 11 points, तो इन्हों के केड़ा नहीं सी जिहड़ा ऑप्शन दे विच दित्ता होया है। इन्हों दे विचों है प्रोहिबिशन ऑफ काउ स्लोटर एंड यूज ऑफ खादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ऑथराइजेशन फॉर द विदड्रॉल ऑफ फंड्स फ्रॉम द कंसोलीडेटेड फंड ऑफ इंडिया मस्ट कम फ्रॉम। कंसोलीडेटेड फंड ऑफ इंडिया दे विचों जदों भी विदड्रॉल करना हुंदा फंड्स दा, तां उहदी ऑथराइजेशन कौन दिंदा है, तां उहदी ऑथराइजेशन मिलदी है पार्लीमेंट ऑफ इंडिया तों। तां इस आंसर आ गया बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच वन ऑफ द फॉलोइंग पेयर्स इज और आर करैक्टली मैच। हुण आपां ने दसना है कि इन्हां दे विचों केड़े केड़े करैक्टली मैच है। देखो, फर्स्ट ते तां है सुरेंद्र नाथ बैनर्जी होम रूल मूवमेंट। सुरेंद्र नाथ बैनर्जी होम रूल मूवमेंट नाल एसोसिएट नहीं सी, तो फर्स्ट गलत है। सुरेंद्र नाथ बैनर्जी ने फाउंड की सी इंडियन नेशनल एसोसिएशन। नेक्स्ट है लाला हरदयाल। लाला हरदयाल सी गदर मूवमेंट नाल रिलेटेड, बट इन्होंने की क्या हुआ है कि इन्होंने ऑर्गेनाइज की इंडियन नेशनल आर्मी यूरोप दे विच, यह भी गलत है। नेक्स्ट है राजा राधा कांता देव अपोज द एबोलिशन ऑफ प्रैक्टिस ऑफ सती, जो कि बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है सैयद अहमद खान, इन्होंने दिता है कि फाउंडर ऑफ मुस्लिम लीग इन 1906। तो 1906 के विच मुस्लिम लीग फाउंड हुई सी, बट वह अहमद खान ने नहीं की सी, वह की सी मुहम्मद अली जिन्ह ने। तो ये सिर्फ इको ही पॉइंट ठीक है जो कि है थर्ड पॉइंट, जो कि ऑप्शन डी दे विच दिता हुआ है, थर्ड ओनली। नेक्स्ट है मैच दी फॉलिंग, अपने मैच करना है ये विचों। देखो, एक पास अपन फ्रीडम फाइटर के नेम दिते हुए हैं, एक पास अपन अलग अलग केसिस दिते हुए हैं। देखो, सब तो पहला है भगत सिंह। भगत सिंह रिलेटेड है लाहौर कॉन्सपीरेंसी केस के नाल, लाहौर कॉन्सपीरेंसी केस नाल है भगत सिंह रिलेटिड। भगत सिंह रिलेटिड है लाहौर कॉन्सपीरेंसी केस के नाल कि भगत सिंह ने जॉन सॉन्डर्स का कतल किया सी क्योंकि सॉन्डर्स ने लाला लाजपत राय जी ते लाठी चार्ज किया सी। नेक्स्ट है लक्ष्मी सहगिल। लक्ष्मी सहगिल ऑफिसर सी कि इंडियन नेशनल आर्मी दी, तो यह है रिलेटेड इंडियन नेशनल आर्मी नाल, मतलब बी मैच होएगा थर्ड नाल। इन्हों पद्म विभूषण भी मिल चुके हैं। नेक्स्ट है राम प्रसाद बिस्मिल। राम प्रसाद बिस्मिल है ककोरी कॉन्सपीरेंसी केस के नाल। ककोरी कॉन्सपीरेंसी केस एक ट्रेन रोबरी केस सी
जो कि ब्रिटिश सरकार के खिलाफ कीती गई सी। ये डकैती की जो प्लानिंग सी वह राम प्रसाद बिस्मिल ने कीती सी, जो कि हिंदू रिपब्लिकन पार्टी नू बिलोंग करती सी। तो इसे करके ही राम प्रसाद बिस्मिल नू फांसी दे दी गई सी। नेक्स्ट है सूर्य सेन। सूर्य सेन रिलेटिड सी चिटागोंग आर्मी रेड के नाल। तो इसका आंसर आएगा डी ऑप्शन। नेक्स्ट है द गदर वॉज। गदर की सी? गदर की सी रेवोल्यूशनरी एसोसिएशन ऑफ इंडियन विद हेडक्वार्टर्स एट सैन फ्रांसिस्को। तो इसका आंसर आ गया ए ऑप्शन। नेक्स्ट है विच वन ऑफ द फॉलोइंग बिगेन विद डांडी मार्च। डांडी मार्च के नाल की स्टार्ट होया सी? डांडी मार्च स्टार्ट की गई सी सिविल ओबीडियंस मूवमेंट के विच। डांडी मार्च नू साल सत्याग्रह के नाम नाल भी जानिया जाता है। नेक्स्ट है हु अमंग द फॉलोइंग यूज द फ्रेज अन ब्रिटिश टू क्रिटिसाइज द इंग्लिश कॉलोनियल कंट्रोल ऑफ इंडिया। अन ब्रिटिश फ्रेज किने यूज की सी? ए की सी दादा भाई नारोची ने। नेक्स्ट है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। अपन दो स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, उस तो बाद क्या है विच ऑफ द स्टेटमेंट्स गिवन अबव इज और आर करैक्ट। इन्होंने केड़िया करैक्ट है? देखो फर्स्ट दिता हुआ है रॉबर्ट क्लाइव वॉज द फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, जो कि गलत है। फर्स्ट गवर्नर जनरल बंगाल दे सी वॉरन हेस्टिंग। द फर्स्ट गलत हो गया। नेक्स्ट देखते हैं विलियम बेंटिक बिकेम द फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया इन 1833। 1833 दे विच विलियम बेंटिक बने सी फर्स्ट गवर्नर जनरल इंडिया दे, जो कि बिल्कुल ठीक है। तो इस आंसर आ गया टू ओनली, मतलब बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। ये भी आप दसना है कि केड़े केड़े करैक्ट है। तो फर्स्ट दिता हुआ लॉर्ड माउंटबेटन वॉज द वॉइस राय वैन शिमला कॉन्फ्रेंस टुक प्लेस। शिमला कॉन्फ्रेंस जिस टाइम पर हुई सी उस टाइम पर वॉइस राय से लॉर्ड माउंटबेटन, जो कि गलत है। उस टाइम पर वॉइस राय से लॉर्ड वेवल। तो फर्स्ट हो गया गलत। नेक्स्ट है इंडियन नेवी रिवॉल्ट 1946 टुक प्लेस वैन द इंडियन सेलर्स इन द रॉयल इंडियन नेवी एट बॉम्बे एंड कराची रोज अगेंस्ट द गवर्नमेंट। इंडियन नेवी रिवोल्ट 1946 का उदों होया सी जदों रॉयल इंडियन नेवी दे सेलर्स बॉम्बे ते कराची दे विच गवर्नमेंट दे अगेंस्ट खड़े हुए सी। तो यह बिल्कुल ठीक है। तो इसका आंसर भी आ गया टू ओनली, मतलब बी ऑप्शन। नेक्स्ट है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ फंडामेंटल ड्यूटी। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया दे अंडर इन्हां दे विचों केड़ी फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है? तो फंडामेंटल ड्यूटी केड़ी नहीं है? ए है टू वोट इन पब्लिक इलेक्शंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्लोबल एग्रीमेंट इन स्पेसिफिक कंट्रोल स्ट्रेटजीज टू रिड्यूस द रिलीज ऑफ ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस वॉज अडोप्टिड बाय। ओजोन लेयर नू डिप्लीट करने वाले पदार्थों नू घट रिलीज किया जाए, इसलिए ग्लोबल एग्रीमेंट होया सी। तो यह किस दे अंडर अडोप्ट किया गया सी? ए अडोप्ट किया गया सी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल दे अंडर, जिहड़ा कि साइन होया सी 1987 दे विच। नेक्स्ट क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग इज करैक्ट अबाउट सी आई टी ई एस। सी आई टी ई एस के बारे आपने दसना है कि इन्होंने की करैक्ट है। सी आई टी ई एस की फुल फॉर्म है कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड इन एंडेंजर स्पीसीज। तो हूँ अपने दसना है कि जोड़े पॉइंट दिते हुए इन्होंने की करैक्ट है। इट कंटेन प्रोविजनस टू प्रोटेक्ट वाइल्ड लाइफ स्पीसीज फ्रॉम इलीगल ट्रेड हैबिटेट डिस्ट्रक्शन एंड क्लाइमेट चेंज। यह जंगली जीवन दी प्रजातियां नू गैर कानूनी व्यापार उन्हां दी आबादी दे विनाश ते क्लाइमेट चेंज तो बचाउण लई उन्हां दी रक्षा करदा है। तो यह बिल्कुल ठीक है, सी आई टी ई एस दा यही काम है। नेक्स्ट देखते हूँ आपां इट रिलीज़ रेड लिस्ट ऑफ एंडेंजर स्पीसीज विद द हेल्प ऑफ IUCN। रेड लिस्ट एंडेंजर स्पीसीज दी रिलीज़ करन दे विच सी आई टी ई एस दा कोई रोल नहीं हुंदा। तो सेकंड पॉइंट गलत है। तो यह आंसर आएगा वन ओनली। नेक्स्ट क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग स्पीसीज इन इंडिया आर क्रिटिकली एंडेंजर्ड अकॉर्डिंग टू रीसेंट IUCN रेड लिस्ट। IUCN ने रीसेंटली एक रेड लिस्ट कढ़ी सी उस टाइम पर 2018 दे विच, जिस दे विच के उन्होंने उस दे अकॉर्डिंग क्रिटिकली एंडेंजर्ड दे विच इन्हां दे विचों केड़े केड़े हैं। तो क्रिटिकली एंडेंजर दे विच यह सारियां ही हैं, ग्रेट इंडियन बस्टर, साइबेरियन क्रेन, बायर पॉचार्ड, नीलगिरी माइस्टस।
तो इस आंसर आएगा ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट है, द टर्म गोल्डी लॉक जोन इज ऑफन सीन इन द न्यूज इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ। न्यूज दे विच गोल्डी लॉक जोन टर्म आंदी है तो उदा मतलब की हुंदे? तो ये है सर्च फॉर द अर्थ लाइक प्लैनेट्स इन आउटर स्पेस। आउटर स्पेस दे विच अर्थ लाइक प्लैनेट्स नो सर्च करना। तो इस आंसर आ गया सी ऑप्शन। नेक्स्ट है, इफ अ वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस इज ब्रॉट अंडर द मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड, वट डज इट इम्प्लाई? जे कोई वेटलैंड मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड के अंडर आती है तो उसका की मतलब है? तो उसका मतलब है चेंजेस इन इकोलॉजिकल करैक्टर हैव अकर्ड और आर अकरिंग और आर लाइकली टू अकर इन द वेटलैंड एज रिजल्ट ऑफ ह्यूमन इंटरफेयरेंस। तो इसका मतलब है कि ह्यूमन इंटरफेरेंस करके उस दे वातावरण के चक्कर विच तब्दीली आ गई है या फिर आ रही है या फिर आन दी संभावना है। तो इस आंसर आ गया ए ऑप्शन। नेक्स्ट है, कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स। अपने यह दसने कि इन्हों के विचों केड़े करैक्टली मैच करते हैं। फर्स्ट है हरीके वेटलैंड, कॉन्फ्लुएंस ऑफ ब्यास एंड सतलुज। ब्यास से सतलुज जिथे मिलती हैं तो उत्थे है हरीके वेटलैंड, यह ठीक है। नेक्स्ट है केलाडियो घाना नेशनल पार्क, कॉन्फ्लुएंस ऑफ बनास एंड चंबल, जो कि गलत है। केलाडियो नेशनल पार्क है राजस्थान दे विच, ते यह जिथे गंभीर ते बाण गंगा मिलती हैं उत्थे है केलाडियो नेशनल पार्क। नेक्स्ट है कोलेरू लेक, कोलेरू लेक की है, कोलेरू लेक कॉन्फ्लुएंस ऑफ मूसा एंड कृष्णा, जो कि गलत है। कोलेरू लेक है आंध्र प्रदेश के विच, ते कोलेरू लेक है जिथे गोदावरी ते कृष्णा मिलती हैं। तो ये विचों सिर्फ इको ही ठीक है जो कि है फर्स्ट ऑप्शन, वन ओनली। वट वुड हैपन इफ फाइटोप्लैंकटन ऑफ एन ओशन इज कंप्लीटली डिस्ट्रॉयड फॉर सम रीजनस? जे फाइटोप्लैंकटन ओशन दे विचों कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जावे तां की होएगा? हुण फाइटोप्लैंकटन की हुंदा है? फाइटोप्लैंकटन दे बहुत छोटे छोटे प्लांट्स हुंदे है जिन्हां नूं कि माइक्रोस्कोप नाल ही देखा जा सकदा है। यह ओशियन दे विच हुंदे है जिवें कि धरती दे उपर प्लांट्स हुंदे है, उस तरह ही फाइटोप्लैंकटन भी की करदे है, फोटोसिंथेसिस दी प्रोसैस करदे है। यह ऑक्सीजन छड्दे है ते कार्बन डाइऑक्साइड कंज्यूम करदे है। ओशन दे विच ये फर्स्ट लिंक हुंदे है जितों के फूड चेन स्टार्ट हुंदी है। तो हुण आपां दसने कि जे फाइटोप्लैंकटन खत्म हो जाण तां की होएगा? फर्स्ट पॉइंट दिता होया द ओशन एज अ कार्बन सिंक वुड बी एडवर्सली इफेक्ट। ओबियसली इफेक्ट पएगा कार्बन सिंक नूं क्योंकि यह कार्बन डाइऑक्साइड कंज्यूम करके ऑक्सीजन छड्दे है। तो फर्स्ट पॉइंट ठीक है। नैक्सट है द फूड चेन इन द ओशन वुड बी एडवर्सली इफेक्टिड। जिमें कि आप पहला ही गल कर चुके हैं कि इतों फूड चेन स्टार्ट होंगी है, तो सैकेंड पॉइंट भी ठीक है। नैक्सट है द डेंसिटी एंड द वॉल्यूम ऑफ ओशन वॉटर वुड ड्रेस्टिकली डिक्रीज। ये पॉइंट गलत है। तो इस आंसर आया फर्स्ट से सैकेंड, जो कि है ए ऑप्शन दे विच। नैक्सट है द फर्स्ट थ्री इंडियन फीमेल्स हु सक्रिप्टिड हिस्ट्री बाय बिकमिंग द फर्स्ट एवर वूमेन टू अंडरग्रो फाइटर पायलट ट्रेनिंग इन इंडियन एयरफोर्स। द फर्स्ट केड़िया केड़िया वूमेन सी? ए सी ए ऑप्शन दे विच दिता होया है, अवनी चतुर्वेदी, भावना कांत, मोहना सिंह। नेक्स्ट है अ रिट ऑफ प्रोबिशन इज इशूड बाय द सुप्रीम कोर्ट। रिट ऑफ प्रोबिशन सुप्रीम कोर्ट इशू कर दी है, ये क्यों कर दी है? ये कर दी है टू प्रिवेंट एन इन्फीरियर कोर्ट और ट्रिब्यूनल फ्रॉम एक्सीडिंग इट्स ज्यूरिडिक्शंस और एक्टिंग कॉन्ट्रेरी टू द रूल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस। तो इस आंसर आ गया ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन द इवेंट ऑफ अ वेकेंसी इन द ऑफिस ऑफ बोथ द प्रेजिडेंट एंड द वाइस प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया, द पर्सन हु परफॉर्म्स द ड्यूटी ऑफ प्रेजिडेंट। जे प्रेजिडेंट की सीट भी खाली हो वाइस प्रेजिडेंट की सीट भी खाली हो तो उस टाइम पर प्रेजिडेंट की ड्यूटी कौन करता है? तो उस टाइम पर करता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जो कि है बी ऑप्शन दे विच। तो ये थे फर्स्ट 35 क्वेश्चन। आई थिंक तुहानू वीडियो पसंद आई होगी। जेकर तुहानू वीडियो पसंद आई तो इसनों लाइक तो शेयर करना ना भूलियो। तो जेकर तुहानू कोई भी डाउट है तो तुम मैनू मेल कर सकते हो, ईमेल आई डी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के विच दिती हुई है।
ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ 136 ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸਟਾਰਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇਸ ਦਾ ਰੀਜ਼ਨਿੰਗ ਵਾਲਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਪਸੰਦ ਆਉਣ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਅਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ। ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਹਜੇ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਮੀਟਰ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦਬਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੇਟੈਸਟ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ ਮਿਲਦੀਆਂ ਰਹਿਣ। ਥੈਂਕ ਯੂ।